हेलो गाइस, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं कि जब कोई हमें कंटेंट व्हाट्सएप पर कोई फ़ोटो या वीडियो भेजता है तो उस पर क्या है कि नोटिफिकेशन की आवाज़ नहीं आती है। तो उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करें, क्योंकि दोस्तों आप इस वीडियो पर सही आए हो। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद मात्र 2 मिनट के अंदर आप अपने व्हाट्सएप पर 2 मिनट के अंदर नोटिफिकेशन टून्स आवाज़ सही कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, आपको इस तरीके से आपको जो व्हाट्सएप के ऐप को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों व्हाट्सएप ओपन करने के बाद इस तरीके से जो भी आपके जो ऑडियंस होते हैं, जो आप व्हाट्सएप चलाते हो, तो वहाँ पर दिखाई देने लगते हैं। एंड इस पर दिखाई देने के बाद आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ राइट साइड यहाँ 3 डॉट बिंदु वाला आइकन दिख रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो भी सेटिंग्स होती हैं जो व्हाट्सएप की, तो यहाँ पर दिखाई देने लगती हैं। अब दोस्तों इस सेटिंग वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। एंड सेटिंग वाला आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो ऑप्शन ढूंढ लेना है, जैसे कि नोटिफिकेशन वाला आइकन यहाँ पर देख लेना है। देखिए दोस्तों, नोटिफिकेशन वाला ऐप्स यहाँ पर देखने के बाद अकाउंट है, प्राइवेसी है, लिस्ट है, चैट्स है और फ्रेंड। यहाँ देखिए दोस्तों, नोटिफिकेशन ग्रुप एंड टूल्स वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दोस्तों क्या देख लेना है कि इसको यहाँ की नोटिफिकेशन सभी बंद हैं या चालू हैं। सो दोस्तों आपको यहाँ जो नोटिफिकेशन वाली आइकन है, तो इसको यहाँ पर रीसेट कर लेना है। एंड दोस्तों क्या है कि इसको रीसेट करने के बाद क्या होता है कि सभी जो व्हाट्सएप से रिलेटेड होती है नोटिफिकेशन टूल्स क्या है कि सभी रीसेट हो जाती हैं। उसके बाद क्या है कि जो हम जिस तरीके से मोबाइल फ़ोन को हम रीसेट करते हैं, तो उसी तरीके से व्हाट्सएप भी रीसेट हो जाएगा, तो नया व्हाट्सएप हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको रीसेट कर लेना है। एंड रीसेट करने के बाद इस तरीके से यहाँ पर सभी नोटिफिकेशन टूल्स चालू हो जाएंगी। एंड गाइस दोस्तों, वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों आपका एक कमेंट, एक सब्सक्राइब हमें अगली वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।